हेलो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग एक जुगाड़ कर रहे हैं। यह जुगाड़ बहुत ही अनोखा है, जिससे हम हमारे खेल के लिए बैट का उपयोग करते हैं। जो बैट हमारा डैमेज हो जाता है, जहाँ पे रस्सी बंधी होती है वहाँ से ढीला हो जाता है, टूट जाता है, निकलने लगता है, तो वहाँ पे हमने प्लास्टिक की बॉटल कट करके अब वहाँ पे हम उसको डाल के आग के द्वारा सिकाई करेंगे। सिकाई करने के बाद अब वो बॉटल काफ़ी तेज़ी से टाइट हो जाएगा। टाइट होने के बाद वह इतना मज़बूत हो जाएगा कि वह दोबारा वहाँ से निकलेगा नहीं, और काफ़ी हद तक वह इतना अच्छा हो जाएगा मज़बूत कि वह खेलने में बहुत ही उपयोगी हो जाएगा। इस तरह से हम बैट को एक अच्छी तरह से मज़बूत बना सकते हैं। तो देखिए किस टाइप से बैट हमारा मज़बूत हो गया है। आप खेल